आज मैं दिखाऊंगा भाई। इस 1 रुपए के बदले मुझे कितनी कंपनीज फ्री में टेस्ट ड्राइव देती हैं। और लास्ट में अच्छा। मैं BMW के शोरूम में भी जाऊंगा ये 2 करोड़ वाली कार की फ्री की टेस्ट ड्राइव मांगने। ठीक है गाइस, ठीक इसका है। अगर एक पार्ट मुझसे डैमेज हो गया मैं तो नहीं भर पाऊंगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस वॉल्वो शोरूम बात से। है। मैं फुल्ली कॉन्फिडेंस से अंदर जा रहा था पर भाई गेट पर आज गार्ड ने अपनी रोक लिया। बेइज्जती कराने वाले हैं। अच्छा बुला लो। मैं गेट पर ही खड़ा रहा, इन लोगों ने दोस्तों, अंदर तक वीडियो को आने नहीं लाइक दिया। कर दो टेस्ट भाई। ड्राइव क्या ही देते। तो मैं अपने बच्चे को इज्जत लेके अच्छा। टोयोटा आ गया, क्योंकि टोयोटा से उम्मीद थी कि मुझे टेस्ट ड्राइव मिल जाएगी। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। मैंने